ये ड्राइंग बनाते वक्त ना मेरे तो हाथ ही कांप रहे थे, क्योंकि मैं पहली बार ब्रश पेन्स का यूज करने वाली हूँ। एक तो वैसे ही मेरी पेंटिंग भगवान भरोसे, और जब मैं पहली बार कोई मीडियम यूज करती हूँ तब तो और ज्यादा डर लगता है कि कहीं मैं खराब ना कर दूं। तो मैंने सोचा कि मैं एब्स्ट्रैक्ट आर्ट बनाऊंगी, ताकि इसे मैं अपने तरीके से अपने स्टाइल में बना सकूं। तो अब तक आप समझ ही गए होंगे कि हम मोनालिसा जी को पेंट कर रहे हैं। अब कैसा लगा मेरा स्टाइल कमेंट करके बताना। तो चलो कल फिर मिलते हैं।